हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल वीडियो में। आज मैं फ्राजर आप लोगों को हंसाने के लिए धमाकेदार वीडियो के साथ, तो इस वीडियो का एंड तक देखना। मिलते हैं वीडियो के एंड में। 1 मिनट, इसकी मोटर बुलेट ट्रेन से भी तेज चल रही है, कतई एरोप्लेन बनना है। और यार ये क्या होता है? वीडियो के एंड कोशिश तो पूरी छक्का मारने की थी, पर सीधे स्टंप आउट हुआ है। वैसे चलो देखते इसने क्या प्रैंक किया है। मैम, कुछ खाने पीने का। तुम हंस क्यों रहे हो? और क्या मतलब, कोई हंसे भी नहीं। और वैसे भी मैं ये बता दूं कि इस जैसी नशेड़ी सी और बंदर जैसी शक्ल को देख के कोई कैसे ना हंसेगा। मैम, 4 दिन से कुछ नहीं खाया मैम। नहीं है। लोगों को पागल मत समझो, इसको देखकर ही लग रहा है कि रात को 2 बोतल पूरी चढ़ा कर आया है। मैम देखो, हाथ की नसें दिखनी शुरू हो गई है मैम। देखो नहीं है ना भैया, जाओ। देखो, खून भी खत्म हो गया। देखो सफेद सफेद हो गया। नहीं है, जाओ। कुछ भी नहीं। अरे भाई, फिर तू अभी तक जिंदा कैसे? और ऐसा गरीब पहली बार देखा है जो शर्ट के अंदर टी शर्ट पहनता है। ठीक है, एक बात बताओ मैम। ठीक है, रुपए नहीं है, कोई बात नहीं। यहाँ कहीं आसपास मोबाइल की दुकान है। मैं अभी पता पीछे ना कचरा चुग रहा था, तो मेरे को वहाँ एक फ़ोन मिला। क्या? अगर ऐसे कचरों के ढेर में फ़ोन मिलने लग गया है ना, तो राशन की दुकानों से ज़्यादा ऐसे कचरों के डिब्बे में भीड़ हो जाएगी। तो मैं सोच रहा हूँ फ़ोन देख के कुछ। आईफोन है। क्या हुआ मैम? मैम खोलो वोलो मत मैम, वो दुकान वाला लेगा नहीं मैम। दुकान वाला लेगा नहीं अगर खोल दिया तो। मैम वो ऐसे करते हैं। लास्ट टाइम मैं लेके गया था मैम, उधर मैं कचरा उठा रहा था, वहाँ पे मिला मेरे को ये। मैम दुकान बता दो, मैं दुकान पे बेच आऊँगा। कितने का बिकेगा ये? 400-500 में चला जाएगा? एक काम करो, इसको बेचो मत, मैं 1000 रुपए दे रही हूँ। आप 1000 दे रहे हो इसके? हाँ। वाह, बिल्कुल सही दिमाग लगाया लोंडिया ने। महंगा फ़ोन है क्या ये? हाँ, आप मुझे दे दो। 1000 रुपये दे दोगे आप इसके? हाँ जी। पक्का? मजाक तो नहीं कर रहे ना आप? अरे नहीं, मजाक कर रहे। अभी तो आपके पास पैसे नहीं थे मेरे लिए देने के लिए। करो। नहीं, दे देंगे। 1000 दे दो मैम। क्या है इस फ़ोन का नाम? कौन सा है ये? MI है। MI से अच्छा तो नोकिया 1208 ही बोल देती ना। MI? इस पे मैं पढ़ा लिखा हूँ। इस पे ये आई लिखा हुआ है, MI नहीं, M नहीं लिखा है। इस पे आई लिखा हुआ है। उसका M मिट गया। अच्छा, इससे पहले M था है? इतना ही पढ़ा लिखा हुआ है तो ये नहीं पता तुझे कि एक आईफोन की कीमत 1 लाख से कम नहीं होती। लाओ मैम, रुपए तो दे दो, भाग जाओगे आप। ये महंगा होता है क्या? हाँ जी, तो फिर 1000 में कैसे मान जाऊँ मैं? तो भाई 1000 ही दूंगी मैं। आप शॉप पे जाके भेज दो, अगर इतना। चलो आप 1000 दे दो मेरे को। ये महंगा तो नहीं है ना? आप पागल तो नहीं बना रहे हो ना मेरा? थैंक यू मैम। लो, पन्नी भी दे दूं आपको? नहीं, पन्नी मत दो। पन्नी ऐसे ही पॉलिथीन बैन होगी ना, इसलिए पन्नी कभी कोई चालान काटते हैं ना। नहीं। ठीक है मैम, थैंक यू मैम। ठीक है, ये आप ले जाऊं मैं इसका? पैसा लेकर यूं और बोल रहा है कि इसको ले जाऊं। ये लड़कियां भी कह रही होंगी, ए पागल तो नहीं हो गया तू? अच्छा, ये तो आपका है, आपने ले लिया। ठीक है, ठीक है। क्या हुआ मैम, मेरे को देख रहे हो क्या? हाँ भैया, क्या है ये? फोन है ये। मैम आपने ही तो बोला था कि आप 1000 रुपये दोगे इसके। अरे तो भैया, हमें क्या पता था ये ऐसा होगा। ऐसा कैसा? मैंने आपको दिखाया था मैम, आप ही तो बोल रहे थे MI का फ़ोन है। पैसे वापस लेंगे। मैम फ़ोन क्या ये वो है, सेफ वाला फ़ोन है मैम। नहीं, मैं 1000 रुपए क्यों दूँ इसके? इस डब्बा देखो और फोन देखो, इससे अच्छा तो मेरा फोन है। आपने ही तो बोला था कि इसके 1000 रुपये दूँ। पैसे वापस करो मेरे। मैम ये तो चीटिंग है। पैसे वापस करो भैया मेरे। ये क्या टूटा हुआ फोन लूंगी? इससे अच्छा तो मेरा फोन है। आप मुझे पैसे दो मेरे, और आप अपना आईफोन दो और दुकान पे बेचो या कुछ भी करो, मेरे पैसे मुझे रिटर्न कर दो। वाह, मैं तो यूं सोच रहा था कि ये लड़कियां इसका काट के जा रही हैं, पर ये तो इनका भी बाप निकला। और यार, एक बार के लिए इनके मन में कितनी अच्छी फीलिंग आई होगी कि यार इतने सस्ते में आईफोन मिल गया, फिर बाद में कैसे दिल टूटा होगा। दिल वाले पूछते ने पैसे चाहिए आपको? हाँ, मुझे पैसे चाहिए। अच्छा ठीक है, तो एक बार हाय बोल दो। मजाक कर रहे थे, कैमरा लगाओ, एक बार हाय बोल दो। क्या
तो कैसी लगी आपको आज की वीडियो? अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू। ओहो, मैंने बोला था ना कि इसकी मोटर कुछ ज़्यादा ही तेज चल रही है। तो यार बस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल के सब्सक्राइब वाला बटन अभी तक रेड से ग्रे नहीं किया हो तो जल्दी से उसको रेड से ग्रे कर देना। और हमारी वीडियो देखने के लिए थैंक यू। पागल ये पागल वो पागल कर दे जहाँ भी